दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बच्चों की खांसी की समस्या को ठीक करने वाली दवा कुफ्रिल एलएस ड्रॉप के बारे में पूरा डिटेल से जानेंगे। जैसे कि इस ड्रॉप के फ़ायदे क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके डोजेज क्या हैं, यह दवा बच्चों के शरीर पर कैसे काम करती है, इसे कौन सी कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, इसका कंपोजिशन क्या है और इसका प्राइस कितना है। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक देखिएगा ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना यूट्यूब चैनल मेडिसिन इंक्वायरी एंड हेल्थ टिप्स में स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले हम लोग कुफ्रिल एलएस ड्रॉप के निर्माता कंपनी का नाम जानते हैं। तो इसको मेड मैनर ऑर्गेनिक्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें अम्ब्रोक्सल 7.5 mg पर ml, लेवोसाल्बुटामोल 0.25 mg पर ml और गुइफेनेसिन 12.5 mg पर ml होता है। अब हम लोग इस ड्रॉप के फ़ायदे यानी इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आमतौर पर कुफ्रिल एलएस ड्रॉप का यूज छोटे बच्चों में बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। साथ ही बच्चे के गले में अगर दर्द है या फिर खराश है तो भी इस ड्रॉप का यूज फायदेमंद होता है। और अगर बच्चे को अस्थमा की समस्या हो गई है, उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो भी इस दवा का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो नॉर्मली इस दवा के इतने सारे यूजेस थे, लेकिन डॉक्टर चाहें तो अपने अनुसार किसी दूसरे समस्या को ठीक करने के लिए भी इस दवा को दे सकते हैं। साथ ही इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो उल्टी, कब्ज, दस्त, नोजिया, थकान और सिरदर्द हो सकता है, लेकिन ये साइड इफ़ेक्ट रेयर हैं, जल्दी होते नहीं हैं, होते हैं और अगर ठीक नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिएगा। अब हम लोग जानते हैं कि ये दवा बच्चों के शरीर पर कैसे काम करती है। तो दोस्तों कुफ्रिल एलएस ड्रॉप में 3 दवा मिले होते हैं, अम्ब्रोक्सिल, लेवोसाल्बुटामोल और गुइफेनेसिन। ये तीनों दवा बलगम वाली खांसी से राहत दिलाते हैं। एम्ब्रोक्सिल एक म्यूकोलिटिक होता है, ये बलगम यानी कफ को पतला और ढीला बना देता है, जिससे कि खांसी को बाहर निकलना आसान बन जाता है। लेवोसाल्बुटामोल एक ब्रोंकोडायलेटर होता है, ये सांस जाने वाले रास्ते यानी वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देकर चौड़ा करने का काम करता है। और गुइफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है, ये बलगम यानी कफ की चिपचिपाहट को कम कर देता है और वायुमार्ग से कफ को हटाने का काम करता है, जिससे कि सांस लेना भी आसान बन जाता है। अब हम लोग इसके यूज करने के तरीके यानी इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों इसके डोज तो बच्चे के डॉक्टर ही डिसाइड करते हैं और ये बच्चे के उम्र, वजन और उसके हेल्थ के कंडीशन पर डिपेंड होता है। लेकिन जनरली इसे 6 महीने से अगर कम उम्र का बच्चा है तो उसे दूध या फिर कुछ खिलाने के 10 से 15 मिनट के बाद सुबह और शाम दोनों टाइम ड्रॉपर की सहायता से माप कर 0.5 ml से 0.6 ml पिलाना है। और अगर 6 महीने से ज़्यादा उम्र का बच्चा है तो 0.7 से 1 ml तक भी दिया जा सकता है। दवा पिलाने से पहले दवा की शीशी को अच्छे से हिलाना है। और अब हम लोग कुफ्रिल एलएस ड्रॉप के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस 60 रुपये पर 15 ml है। ये आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा, साथ ही इसे आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम उसका टाइम टू टाइम ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल मेडिसिन इंक्वायरी एंड हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।